बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए सुपर एशिया का 241 मॉडल जो है ना वो डबल वॉशिंग मशीन लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस तरफ जो है ना वो हस्बे मामूल जो है ना जो भी इसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन और जो चीज़ें होती हैं वो सारी इसमें डिस्क्राइब की हुई हैं। अगर हम इसको ओपन कर लेते, ये देखें आप, ग्रे कलर का जो है ना वो इसका स्ट्रक्चर है सारा। सबसे पहले यहाँ पर जो है ना वो ऊपर हम देखते हैं तो इसकी जो है यहाँ पर देखें मॉडल नंबर लिखा हुआ है। जब भी आपको ये सर्च करना हो जाहिर ट्रेडर्स और 241 मॉडल लिखेंगे तो ये वॉशिंग मशीन जो है ना आ जाएगी। उसके बाद जो है ना यहाँ पर अगर इसकी वारंटी की बात करें तो ये देखें वारंटी लिखी हुई है कि वॉशिंग की जो है ना 10 साल है और स्पिन मतलब ड्रायर की 5 साल की है। उसके बाद अगर हम इसमें यहाँ पर ओपन करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर ड्रायर की जो है ना वो कैपेसिटी मिल जाती है। ड्रायर की जो है वो कैपेसिटी हम जो है वो मेजरमेंट करने के लिए ये फुट्टा ले लेते हैं। ये देखें तकरीबन जो है ना ये 8 इंच का जो है ना वो तकरीबन ऑलमोस्ट 8 इंच का जो है ना इसका छन्ना है। ठीक है, यहाँ पर जो है वो काफी अच्छा स्पेस है हमारे पास। ये टोकरी दी हुई है बीच में गिफ्ट में, टोकरी को यहाँ रख लेते हैं। ये इसका वारंटी कार्ड है, ये संभाल के रखना होता है आपने। ये कुछ चुटकियाँ, ये भी गिफ्ट देती कंपनी। ये जो है ये बाल्टी के कुंडे हैं जो हम यहाँ पर जो है इसके यानी कि यहाँ पर लगाएंगे। उसके बाद ये आउटर पाइप है। इन सारी चीज़ों के बाद जो है वो आप इसकी गहराई देख सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन है, फुल साइज के अंदर है ये। वाटर लेवल इसका ये है। बहुत सारे लोग इसमें इजाफी पानी डाल देते हैं तो वो फिर जाग बनता है ऐसे घूम घूम के, तो यहाँ से जो है ना इन बटरों के अंदर पानी चला जाता है, नमी चली जाती है, तो ये शॉर्ट होने का भी खतरा होता है। यहाँ तक इसका जो है ना वो हमेशा पानी आप डालें ताकि जो है ये जो वाटर लेवल बताया हुआ है उस हिसाब से जो है ना ये मामला चले। अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो ये आपको 35,000 रुपये के अंदर अंदर जो है मिल जाएगी। दिए गए नंबर पे भी आप कॉल करके मंगवा सकते हैं, होम डिलीवरी भी अवेलेबल है पूरे कराची में। ये हमारे पास जो वॉशिंग का जो है ना वो 15 मिनट का टाइमर है। ये हमारे पास जो है वो स्पिन का 15 मिनट का टाइमर है। और यहाँ पर वन वे और टू वे जो है ना हम वॉशिंग के पैनल को जो है ना वो डिसाइड कर सकते हैं कि हमने वन वे चलाना है या टू वे चलाना है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना इसके अंदर आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत है। उम्मीद है कि ये वीडियो जो है ना आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम इस तरह की वीडियोस लेके आपकी खिदमत में हाजिर होते रहते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे नई वीडियो के अंदर। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।